एक बार की बात है। एक चींटी और उसका परिवार था। वे अपनी दैनिक जीवन शैली का आनंद लेते थे। तभी एक ऐसा दिन आया जब जोरों की वर्षा होने लगी। चिटिया बहुत घबरा गई। तभी उन्हें एक रेत का घर दिखाई दिया जो छोटे बच्चे खेल खेल में बना गए। चींटी और उसका परिवार रेत के घर के नीचे चला जाता है, खुद को पानी से बचाने के लिए। इस कहानी से हमने ये सीखा है कि हमें ऐसा काम करना चाहिए जिसे हमारे साथ दूसरे का भला हो। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।